अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूँ जैन मलिक और आप देख रहे हैं बजीज लवर्स। दोस्तों, आपको जिसमें पता ही है कि विंटर सीजन आना और विंटर सीजन में ब्रीडिंग सीजन भी ऑन हो जाता है। तो ब्रीडिंग सीजन के अंदर बर्ड्स के एक्टिव होना बहुत ज़रूरी है, तभी वो अच्छी तरह ब्रीड कर पाएंगे। और ब्रीडिंग के लिए उनकी कैल्शियम की कमी पूरी होना बहुत ज़रूरी है। कैल्शियम की कमी पूरी करने के लिए तो एक दो सोर्स हैं। एक है कैल्शियम बॉक्स, जो मैंने आप देख सकते हैं कॉलोनी में रखा हुआ है, और माशाल्लाह मेरे बर्ड्स काफ़ी एक्टिव हैं। और ये देखें, इस टाइम मीटिंग सीजन आना है और मेल इस टाइम मुकम्मल तौर पर है एक्टिव है। तो मैं आपको बताना चाह रहा था कि कैल्शियम की कमी पूरी करने के लिए मैं एक सिरप इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये आप देख सकते हैं, कैल्शियम पी सिरप। ये आपको आम मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। इसका एक एडवांटेज ये है कि इसके अंदर यहाँ पर लिखा होगा विटामिन डी है। विटामिन डी उन बर्ड्स के लिए है कि जहाँ पर धूप नहीं आती। एक नेचुरल सोर्स तो धूप है ना, धूप की वजह से विटामिन डी की कमी बर्ड्स की पूरी हो जाती है। लेकिन अब मेरी कॉलोनी ऐसी जगह है जहाँ पर धूप तो नहीं पड़ती, तो इस धूप की कमी को पूरा करने के लिए विटामिन डी इसके अंदर ऐड है, जिसकी वजह से बर्ड अच्छी तरह से कैल्शियम को एब्जॉर्ब कर सकते हैं। तो इसको आपने इस्तेमाल इस तरह करना है कि मेरे पास एक छोटी सी पोटली है, इसके अंदर मैं 1 टीस्पून जो है मिक्स कर देता हूँ पानी नीम गर्म लेकर। अब ठंड है, मैं शाम के टाइम पानी को निकाल देता हूँ, और सुबह जब मॉर्निंग टाइम मैं नीम गर्म पानी लेकर उसके अंदर 1 टीस्पून इस सिरप को मिक्स कर लेता हूँ। और इस सिरप को मिक्स करके मैं बर्ड्स को थोड़ा प्यासा रखता हूँ, और प्यासा रखने के बाद पानी आके रखता हूँ और वो पी जाते हैं। और 4 घंटे के बाद मैं पानी को बाहर निकाल लेता हूँ। तो बर्ड्स आप इस तरह बहुत एक्टिव रहेंगे, और इनके एग्स भी काफ़ी अच्छे फर्टाइल होंगे। अब जिस तरह आप देख रहे हैं कि इस टाइम फीमेल मटकी के अंदर जा रही हैं और मेल मीटिंग के लिए रेडी हैं और काफ़ी एक्टिव हैं माशाल्लाह। तो वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। थैंक यू।